गाजियाबाद से भूषण कुमार जी, स्वागत है आपका। हेलो भूषण जी, आपको मेरी आवाज मिल पा रही है? हेलो। हाँ मैडम, नमस्ते जी। नमस्कार सर, आपसे कहना चाहूंगी टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए। हाँ जी, हाँ जी। आप सवाल कर लीजिए सर। हाँ मैडम, हकीम जी से बात करनी थी। जय हिंद सर, बताइए, मैं सेवा के लिए हाजिर हूँ। चरण वंदना सर। आदाब। हाँ जी, हाँ ऐसा है, मैंने अपनी मिसेज के लिए बात करनी थी जी। बोलिए। हाँ, और मेरी मिसेज की 65 साल की उम्र है जी जी। हाँ, उनकी जो है एक साइड में, बाई साइड में, नमस्कार जी, बाई साइड में जो है जी दर्द रहता है काफी, पैरों में, और सुन्न हो जाते हैं पैर और हाथ। ठीक ठीक है, और कोई सवाल? हाँ बस, और ये जुकाम खांसी छींके बहुत आती हैं। ठीक है, अब आप टीवी की आवाज़ बढ़ा लीजिए और नुस्खा लिख लीजिए। देखिए, अलसी 300-400 ग्राम खरीदें। अलसी 300-400 ग्राम खरीदें और इसको आप हल्का सा भून के पाउडर बना लें। और एक आता है गोंद स्याह। स्याह मतलब काला, काला गोंद भी कहते हैं, गोंद स्याह भी कहते हैं, लेकिन ये नकली बहुत मिलता है, इसलिए पहले से होशियार कर रहा हूँ। असली लेना आपकी जिम्मेदारी है। और ये विश्व की, मेरी नज़र में, ऐसे कच्ची दवा, दुनिया की सबसे बेहतरीन दवा मैं समझता हूँ अपने 40 साल के तजर्बे से। तो ये 100 ग्राम अगर असली मिल जाए तो इसको पाउडर बना लीजिए, अलग से रख लीजिए। 1 चम्मच अलसी का पाउडर और आधा ग्राम गोंद स्याह, जिसे हम काला गोंद भी कह सकते हैं। असली लेना बहुत ज़रूरी है, बहुत नकली मिलता है। तो ये 15-16 रुपये रोज़ का इलाज है, आप ये ले लीजिए। और नाश्ते के बाद 1 चम्मच अलसी, आधा ग्राम गोंद स्याह मिलाकर खा लें, और रात को खाने के बाद। ये तो हो गया उनके दर्द का इलाज। अब छींकों का इलाज में खट्टी चीज़ें छोड़नी पड़ेंगी बिल्कुल, और 5-6 महीने के लिए। और आपको सपिस्तान एक दवा का नाम है, उन्नाब एक दवा का नाम है, और अलसी सभी जानते हैं, आम है भी बहुत। सपिस्तान, उन्नाब, अलसी 100-100 ग्राम लेकर लें, और 30 ग्राम पीपला मूल, यानी पीपलें जिसे कहते हैं, किचन के गरम मसालों में होती है, इसमें मिलाकर पाउडर बनाएं। 1 चम्मच खाली पेट सुबह, यानी निहार मुँह, गर्म पानी से लें। 1 चम्मच रात को सोते समय। अगर आप लंबे टाइम तक इलाज करते हैं तो छींकों में भी फ़ायदा होना मुमकिन है।